बारिश में गिरा मकान, 5 लोग घायल। मथुरा के थाना राया क्षेत्र में बारिश के चलते एक मकान अचानक गिर गया और मकान के अंदर सो रही महिला और पुरुष समेत 5 लोग घायल हो गए। जब ग्रामीणों को मकान गिरने का पता लगा तो घटना की सूचना पुलिस को दी गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने ग्रामीणों की मदद से सभी घायलों को अस्पताल पहुंचाया, जहां सभी का इलाज चल रहा है। आपका? मेरा नाम सतीश है। कौन सा गाँव? है। क्या घटना हुई है? घटना जो रात को बारिश पड़ी है, उसके बाद में 4-4:30 बजे करीब मकान गिरा, सारे लोग उसमें दबे गए, मर गए। कितने लोग दबे थे? 5 लोग दबे। कितने लोगों को चोटें आई हैं? 2 लोगों को ज्यादा गंभीर हालत में, 3 के थोड़ी में चोट तो है। आपने किसी पुलिस प्रशासन को खबर दी है? प्रशासन को खबर करी है, प्रशासन अभी तक ना आया, 2 घंटे हो गए करीब खबर करी हुई। एम्बुलेंस को सूचना दी? एम्बुलेंस को सूचना दी है। क्या नाम है आपका? मेरा नाम काली चरण भैया। कौन सा गाँव है? पवित्रा गांव में। क्या घटना हुई है? ये घटना जी मेरे परिवार के ही आदमी सदस्य भाई भतीजे लगते हैं, इनका मकान है यहाँ, और सो रहे थे। रात में वर्षा हो रही थी, बाहर सो रहे थे, लेकिन वर्षा हुई जब भीतर सो रहे, अचानक भी दीवार जो गिर गई, तो भगवान की कृपा भाई, सो गाटर का सीधे नहीं आए, उसमें 4 आदमी पूरा परिवार दब गया उसमें, और ये दो आदमी तो ज्यादा गंभीर हालत में है और 2 ने कम हालत में, और उनको एम्बुलेंस पर सूचना दी, न एम्बुलेंस आई, और हमने राजस्व के पर सूचना कर दी, न कोई अधिकारी आया। कोई कितना समय हो गया सूचना? समय ये घटना जो है 5 बजे के लगभग तो हम यहाँ से निकाल रहे हैं लोग। सूचना दिए हुए कितना समय हो गया? सूचना उसी टाइम सूचना दे दी थी हमने।